देखिए भाई लोग इस वीडियो में लोग जा रहे थे जब बिल्डिंग का रास्ता कर दिया क्या हुआ। वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अबे साले तूने अचानक से स्कूटी क्यों मोड़ दिया? अरे भाई पिटी रास्ता काटनी थी, अगर स्कूटी नहीं मोड़ते हम लोग के साथ कुछ हादसा हो जाता तो